Hi guys, welcome to my channel and today I am going to tell you about कौन सा डॉग फूड अच्छा होता है और कौन सा डॉग फूड बुरा होता है। ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बट उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप एक बार एलेक्स से डेफिनेटली मिलें, जो इस समय अपनी च्यू स्टिक खाने में बहुत बिजी है। यू कैन चेक राइट नाउ इसका शेडिंग हो रहा है इसका, क्योंकि ऑलमोस्ट 3 मंथ्स कुछ दिनों में क्रॉस होने वाला है और उसका पपी कोट शेड ऑफ हो करके एक मैच्योर्ड कोट शुरुआत हो रहा है। अब जैसा कि आप जानते हैं कि बारिश का मौसम चल रहा है एमपी मध्य प्रदेश में, सो डॉग्स जो हैं थोड़ा सा आनाकानी करते हैं खाना खाने के लिए कि उनको फूड दो तो वो फूड छोड़ देते हैं। कभी कभी लस्सी और दही जैसी चीज़ों को भी अवॉइड कर देते हैं, 3 टाइम से 2 टाइम खाना स्टार्ट कर देते हैं। तो ऐसे में हम क्या करें जिससे हमारा डॉग ग्रो भी हो और वो फूड भी खाए। तो लेट्स जस्ट टॉक अबाउट ऑल दीज थिंग्स इन दिस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैं केवल आपसे एक बेसिक चीज़ बताऊंगा कि जस्ट फॉलो योर डॉग। आपका डॉग जो चाव से खाना पसंद कर रहा है उस वक्त केवल उसे वही फॉलो करें। अननेसेसरीली हाई ब्रांड्स, काफ़ी एक्सपेंसिव फूड्स प्लीज़ डोंट बाय फॉर इट, क्योंकि या तो वो वेस्ट हो जाएंगे और कभी कभी हम सिंपल ऑफ ब्रांड फूड ट्राई करते हैं और उसमें वो ग्रो हो जाता है। एट द सेम टाइम हम देखते हैं कि बहुत सारे हाईली एक्सपेंसिव फूड्स भी वो नहीं खाता है। सो प्लीज़ फॉलो योर डॉग। अगर वो दूध पीना चाहता है तो आप उसे दूध रोटी, दूध में चावल मिक्स करके दे सकते हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि दूध नहीं देना चाहिए, रीज़न इज़ कि उसको लूज मोशन हो जाएगा, इन फ्यूचर प्रॉब्लम आता है। अरे भाई, इफ़ ही इज़ ग्रोइंग, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, उसकी डाइजेस्टिबिलिटी अच्छी है, प्लीज़ गिव इट। लेकिन हाँ, थोड़ा कम दीजिए। इन कंपैरिजन टू इट हम दही उसको दे सकते हैं राइस के साथ में, रोटी के साथ में। हम उसको थोड़ा सा डॉग फीड कोई भी उठा के ले लीजिए, चाहे वो सस्ते वाला हो चाहे महंगे वाला हो, बट प्लीज़ फॉलो योर डॉग। इसके अलावा मैं आपसे कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि अगर आप अपने डॉग को ही फॉलो नहीं करेंगे और हम दुनिया भर के एनालिसिस को देखेंगे तो हम कंफ्यूजन में आ जाएंगे कि हम उसे क्या दें और क्या ना दें। फिर हम दुनिया भर के वीडियोस, ऑडियोज, दैन डॉक्टर्स सबको विजिट करते रहेंगे और एंड ऑफ द डे हम समझ नहीं पाएंगे। तो इसीलिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप अपने डॉग को ही फॉलो करें। सो गाइज, प्लीज़ फॉलो योर डॉग। चाहे वो पेडिग्री चाव से खाता हो, चाहे फिर वो रॉयल कैनन खाता हो, साइंस हिल्स डाइट खाता हो, पेडिग्री कुछ भी खाता हो, बट प्लीज़ फॉलो योर डॉग। जैसा वो चाहता है उसको दीजिए, ग्रोथ वो खुद करेगा। एक्सरसाइज को कराइए, नॉनवेज खा सकता है तो नॉनवेज खिलाइए, प्रोटीन रिच डाइट दीजिए, सोयाबीन की बरी हम उसको फुला के दे सकते हैं। बट कोशिश ये करिए कि क्या वो खाता है क्या वो नहीं खाता है। प्लीज़ इसको आप फॉलो कीजिए एंड स्ट्रिक्टली फॉलो योर डॉग। मैं बार बार आपसे यही कहूँगा और इससे अच्छी कोई बात ही नहीं है कि आप अपने डॉग को फॉलो करें। तो प्लीज़ डू दैट। एंड अगर आपको थोड़ा सा भी ये वीडियो अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है और जेन्युइन लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, सो दैट आई कैन ताकि मैं टू द पॉइंट एंड स्ट्रेट वीडियोस बना सकूं। और कीप लविंग एलेक्स एंड कीप लाइकिंग द वीडियो एंड enjoy your life, enjoy your day and keep loving dogs. Thank you so much again.